الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم رمضان المبارك کا مہینہ اللہ رب العزت کی رحمتوں کا خزینہ ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے تھے کہ اگر اللہ رب العزت نے اس امت کو عذاب دینا ہوتا اس کو رمضان کا مہینہ اور سورہ اخلاص عطا نہ فرماتے. اللہ رب العزت کا ارادہ تو خیر اور مغفرت کا ہے, اب معاملہ ہمارے اوپر ہے کہ ہم کیا چاہتے ہیں, ہم بھی چاہتے ہیں کہ نہیں چاہتے. رمضان مبارک کا مہینہ اس لیے بھی آتا ہے کہ ایمان والوں کے سارے گناہوں کو اللہ معاف کر دینا چاہتے ہیں, اور اس مہینے کے اندر اللہ تعالیٰ کوئی بہانہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ میرا بندہ کوئی بہانہ دے دے تو بس میں اس کو بہانے کو وجہ بنا کے اس کی مغفرت کا فیصلہ کر دوں. اور اللہ تعالیٰ کی اتنی مدد انسان کے ساتھ شامل ہوتی ہے کہ انسان حیران ہو جاتا ہے. سب سے پہلی بات تو یہ کہ جو نفل ہے اس کا ثواب فرض کے برابر کر دیتے ہیں, جو فرض ہے اس کا ثواب 70 گنا کر دیتے ہیں, اعمال کا وزن بڑھا دیا, ریٹ بڑھا دیا. اور دوسری طرف ترغیب دی کہ دیکھو تراویح 20 رکعت پورا مہینہ پڑھتے رہو گے سارے گناہ معاف, روزے پورے مہینے کے رکھو گے سارے گناہ معاف, اور اس کے علاوہ ایک رات ایسی دے دی کہ جس میں کہا کہ اگر اس رات کو تم عبادت کر لو گے تو 1000 مہینوں سے زیادہ عبادت کا ثواب مل جائے گا. پھر کہا کہ سحری کے وقت دعائیں قبول, افطاری کے وقت دعائیں قبول, اور بھی کئی چیزیں عطا فرما دیں. تو اتنی ساری نعمتیں انسان کو عطا کر دیں کہ یہ مغفرت کروا لے. رات کو آوازیں لگ رہی ہوتی ہیں کوئی مانگنے والا کہ اس کو معاف کروں, تو اتنی ساری چیزیں دے دیں. ایک بات رہ جاتی تھی کہ پیچھے دشمن شیطان لگا ہوا تھا کہ انسان کو نیکی پہ آنا نہیں دیتا, اس کو بھی پکڑ کے بند کر دیا کہ میرا بندہ مغفرت کے اس موقع سے بھرپور فائدہ اٹھا لے, کوئی کمی نہ رہ جائے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو یہ معاملہ ہے, تو اتنی برکتوں اور رحمتوں والا معاملہ ہے. لیکن ایک بات اور بھی ساتھ بتا دی, کہا میرے بندے, بلکہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کے بد دعا دی اس طرح سے کہ برباد ہو جائے وہ شخص جس نے رمضان کا مہینہ پایا اور اپنی مغفرت نہ کروائی. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس پر آمین کہہ دیا. تو ہمارے لیے دونوں ہی باتیں ہیں کہ ہم نے حاصل کرنا ہے اس مہینے میں, یہ کوئی آپشنل نہیں ہے, حاصل لازمی کرنا ہے مغفرت کو. مغفرت نہ کروائی تو دوسری طرف پھر بربادی کے فیصلے ہو سکتے ہیں. اللہ ہماری حفاظت فرمائے. اب کریں کیا ان بھائی اس مہینے کے اندر, پہلی شب ہے آج, پہلی رات ہے, تو مختصر مختصر رمضان میں ہمیں کیا کرنا چاہیے اس کا مختصر سا خاکہ بھی پیش کیا جائے گا. حدیث کے اندر آتا ہے, صحابہ فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام رمضان کے مہینے میں 3 باتوں میں اضافہ کر دیتے تھے, 3 چیزوں کے اندر اضافہ ہو جاتا تھا. وہ ترتیب تو اس طرح سے نہیں مجھے یاد آ رہی کہ حدیث میں کیا ترتیب ہے, لیکن 3 چیزیں ہیں. بہرحال ان 3 میں سے ایک چیز کیا تھی, دعا. دعاؤں کے اندر اضافہ ہو جاتا تھا. عام حالات میں آپ دعائیں کس طرح مانگتے تھے اور کتنی مانگتے تھے, صبح اٹھے تو اٹھنے کی دعا, بیت الخلاء جانا ہے تو اس سے پہلے کی دعا, وضو کرنا ہے تو اس سے پہلے کی دعا, گھر سے باہر جانا ہے تو اس کی دعا, گھر واپس آنا ہے تو اس کی دعا, شیشے کو آئینے کو دیکھنا ہے تو اس کی دعا, مسجد میں داخل ہونا ہے تو دعا, مسجد سے باہر آنا ہے تو دعا, صبح کی دعائیں الگ, شام کی دعائیں الگ, کسی کو آفت زدہ دیکھا تو دعا الگ, کسی کو خوشی میں دیکھا تو دعا الگ, اندھیری آ گئی تو دعا الگ, بارش آ گئی تو دعا الگ, کوئی نعمت مل گئی تو دعا الگ, قیامت کا خیال آ گیا تو دعا الگ, امت کا خیال آ گیا تو دعائیں. تو دعائیں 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 ساری, ہر وقت دعائیں ہی دعائیں تھیں ماشاء اللہ. تو رمضان میں اور اضافہ ہو جاتا تھا, تو ہم بھی دعا کے اندر اضافہ کریں. وہ کیسے کریں,
आसान सी बात है, अजान फजर से पहले और अजान मगरिब से पहले, सहरी के वक्त और अफ्तारी के वक्त हम टाइम देख के, घड़ी देख के या अलार्म लगा के 10 मिनट दुआ मांगे, 10 मिनट सुबह मांगे, 10 मिनट अफ्तारी के वक्त मांगे। ये काम हम अगर कर लें तो अपनी जुबान से निकली हुई दुआओं की कबूलियत अपनी आंखों से देखेंगे, किसी वजीफे की जरूरत नहीं रहेगी। हमारे पास गारंटी है अल्लाह उसके नबी की कि इन औकात में दुआएं कबूल होती हैं, हमें क्या जरूरत है इधर उधर जाने की, हम दामन फैलाएं, हाथ उठाएं, मांगे अल्लाह से, और सुन्नत भी है। आज आधा घंटा मखलूक के आगे रोना हमें आसान है, ये नहीं हुआ, वो नहीं मिला, ये नहीं हुआ, बेटी को रिश्ता अच्छा नहीं मिला, बेटी की जॉब नहीं लगी, फला मसला, ये मसला, मखलूक के आगे रोने से कुछ नहीं होता, वो खुद मोहताज। अल्लाह के सामने रोज 10 मिनट फजर के वक्त, फजर की अजान से पहले सहरी के वक्त, और रोज 10 मिनट अफ्तारी के वक्त, ये 60 दिन हमारे, 60 मौके हमारे पास हैं 30 दिनों के, इसमें जो चाहे अल्लाह से मनवा ले सब मिलेगा। हाथ उठाना 10 मिनट को मुश्किल तो नहीं है, हिम्मत करके देखें, अल्लाह ताला आसानी फरमा देंगे। पहली चीज तो दुआ हो गई। दूसरी चीज क्या थी, नबी अलैहिस्सलाम की जिंदगी में रमजान में जो बढ़ जाती थी वो अल्लाह के रास्ते में माल खर्च करना, सखावत, फयाजी। सहाबा फरमाते हैं तेज हवा की मानिंद ऐसा हो जाता था जैसे तेज हवा चल रही है, इतनी फयाजी होती थी। ये रमजान के अंदर होता था। गैर रमजान में क्या होता था उससे अंदाजा लगाएं कि गैर रमजान की जब ये कैफियत थी तो रमजान के अंदर क्या मामलात होंगे। एक वाकया जरा तफसीली है। तो एक ताबेई हजरत बिलाल रजी अल्लाह उनके पास आए, कहा नबी अलैहिस्सलाम की गुजर बजर अखराजात की क्या कैफियत थी, कैसे गुजारा होता था। कहा वहां तो कुछ होता ही नहीं था और आखिरी वक्त तक मैं ही सारा नजम देखता रहा, खादिम थे तो वहां तो जो आता था बस चला जाता था। फिर कहने लगे अच्छा मैं तुम्हें एक वाकया सुनाता हूँ, एक बात सुनाता हूँ कि नबी अलैहिस्सलाम के पास जो भूखा आता उसको खाना खिला के भेजते और जो नंगा आता उसको कपड़े देख के भेजते, गर्ज कोई हाजतमंद आता उसकी जरूरत को पूरा करने की कोशिश करते। अपने पास से होता तो अपने पास से देते, अपने पास से ना होता तो इधर उधर से पकड़ के उधार कर्ज लेके किसी से कर्ज लेके उसको दे दिया करते थे। फिर कहते हैं कि एक दफा एक मुशरिक एक काफिर मेरे पास आया, उसको पता था मैं मुख्तलिफ लोगों से कर्ज लेता हूँ और नबी अलैहिस्सलाम के लिए लेता हूँ। वो आके कहने लगा कि बिलाल आप जो इधर उधर से कर्जे लेते हो सबको छोड़ो, मुझसे ले लिया करो, मुझे अल्लाह ने, मेरे पास माल है, मुझसे ले लिया करो। कहते हैं मुझे भी आसानी हो गई कि कभी किसी के पास जाना तो चलो एक के पास गए ले लिया। कहते हैं सिलसिला शुरू हो गया। अब नबी अलैहिस्सलाम के पास तो मांगने वाले साइल आते रहते और आका की जो आता थी वो तो हवाओं से ज्यादा तेज होती थी। अब बार बार कर्ज लेना पड़ता, सिलसिला चलता रहा। कहते हैं कि एक दिन हमने कर्ज लिया हुआ था, कोई उसकी पेमेंट देनी थी, तो एक दिन वो अपने चंद दोस्तों के साथ, ताजिर दोस्तों के साथ आया और आके कहने लगा बिलाल 4 दिन बाकी रह गए, तुम पैसे अदा नहीं कर रहे हो, ये 4 दिन की मोहलत है, अगर ये पूरी ना हुई, पूरी हो गई और तुमने पैसे ना दिए, ना मैं तुम्हारा ख्याल करूंगा ना तुम्हारे साहिब का ख्याल करूंगा, तुम्हें गुलाम बना लूंगा, तुम्हें बकरियां चराने पर लगा दूंगा जैसे तुम बकरियां चराते थे। बड़ी उसने जो है ना वो ऐसी बात की, मिसबिहेव किया। हजरत बिलाल कहने लगे कि मेरे साथ तो वही होना था जो होना चाहिए था, मैं तो परेशान हो गया, मैं तो नमाज के लिए अजान देने जा रहा था, खैर अजान हुई, नमाज हुई, मैं ईशा के बाद आखिर की खिदमत में आया। कह लगे नबी वो तो मुझे ऐसे कह रहे हैं, अब मेरे लिए तो मदीना में रहना मुश्किल है, मैं तो सुबह यहां से सुबह फजर होते ही, फजर से पहले ही गायब हो जाऊंगा, कहीं छुप जाऊंगा, ना आपके पास देने के लिए कुछ है ना मेरे पास कुछ है, 4 दिन रह गए वो गुजर जाएंगे, वो तो मुझे ले जाएगा पकड़ के, शर्मिंदा करेगा, बेइज्जत करेगा, मैं तो जा रहा हूं। नबी अलैहिस्सलाम को ये कह के वो चले गए जहां उनका आराम की जगह थी, लेट गए। अब लेटने के वक्त जो तकिए के पास उन्होंने अपना नेजा भी रख लिया, तलवार भी रख ली, जूतियां भी रख ली, सामान रख लिया कि सुबह होनी है और मैंने फजर से पहले मदीना छोड़ देना। कहते हैं मैं लेट तो गया, अचानक किसी वक्त परेशानी में आंख खुलती तो घबरा के देखता कि सुबह तो नहीं हो गई, फिर जब रात को देखता कि गहरी रात है मैं दोबारा लेट जाता, फिर आंख खुलती, फिर परेशान होता, फिर लेट जाता। कहते हैं इस तरह मेरी वो रात गुजरी है और सुबह जब मैं उठा हूं तो मुझे कहीं से आवाज आई, किसी पुकारने वाले ने कहा या बिलाल तुम्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याद फरमा रहे हैं।
तो मैंने कहा अब तो आका के पास जाना है, तो मैं निकला नबी अलैहिस्सलाम के पास जाने लगा, तो रास्ते में मुझे चार ऊंटनियां माल से गल्ले से चीजों से लदी हुई नजर आई। मैं उनको देखता हुआ नबी अलैहिस्सलाम के पास आया। नबी अलैहिस्सलाम ने कहा बिलाल देखो अल्लाह ने तुम्हारे लिए माल भेज दिया, देखा था तुमने आते हुए चार ऊंटनियां? जी अल्लाह के नबी मैंने देखी थी। कहा जाओ और इसको जो है वो अपने मसले हल करवाओ, कर्जे उतारो कि फिदक के बादशाह ने हाकिम ने ये भेजा है। हजरत बिलाल फरमाते कहते हैं कि फिर मैंने वुजू किया, नमाज हुई और नमाज के बाद नबी अलैहिस्सलाम तो मस्जिद में बैठ गए और मुझे कहा कि भाई जाओ। अब मैंने सामान ऊंटनियों से ऑफलोड किया, सामान उतारा और उसके बाद फिर मैं बकी के पास चला गया और वहां जाके मैंने आवाज दी कि जिस जिसने नबी अलैहिस्सलाम से कर्जा लेना हो वो सारे ही आ जाए। जिन जिन्होंने जिस जिसने नबी अलैहिस्सलाम का कर्जा लेना हो, नबी अलैहिस्सलाम से कर्जा लेना हो वो सारे आ जाए। कहते हैं कि मैं चीजें बेचता रहा देता रहा, हत्ता के काफी वक्त गुजर गया और दिन काफी आगे निकल गया, दोपहर के करीब का वक्त कोई हो गया, तो मैं अपने सारे चीजों से फारिग हो गया, कर्जों से भी फारिग हो गया, इसके अलावा लोगों को भी दिया। बहुत फारिग होने के बाद अब मेरे पास दो अशरफियां बची। मैं नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में आया, पूछा भाई बिलाल क्या हुआ? अल्लाह के नबी आपने जिन जिन लोगों का कर्जा देना था अल्लाह ने सारों का ही अदा करवा दिया। कह अल्लाह के नबी आपने जिन जिन के कर्जे देने थे अल्लाह ने सारों का ही अदा कर दिया। फिर नबी अलैहिस्सलाम ने दूसरा सवाल पूछा, बिलाल कुछ बचा भी है? या रसूलल्लाह दो बचे हैं, दो अशरफियां बची हैं, दो दिनार या दो अशरफियां बची। कहा बिलाल मुझे राहत पहुंचाओ। क्या मतलब राहत पहुंचाओ? ये जो दो रह गई हैं ये भी तकसीम करके आओ, मेरे घर में नहीं रहनी चाहिए, तकसीम करके आओ। हजरत बिलाल कहते हैं कि मैं तकसीम करने के लिए निकला, को मांगने वाला मिले? वो तो पहले इतना तकसीम हो चुका था कि कोई मांगने वाला भी कोई नहीं आया, सबको मिल चुका था, ना कोई साइल रहा मांगने वाला, ना कोई कर्जदार कर्ज मांगने वाला रहा, सारों को दे चुके थे, इतना माल था। और उस जमाने में ऐसी कैफियत भी नहीं थी कि जो लगता है खा जाओ। उस वक्त तो ये था कि आज के दिन की रोटी है तो कल की जरूरत नहीं, दूसरे के लिए इशार होता था। तो वो दो शर्फियां लेके बैठे हैं, कोई ले ले लेने वाला कोई नहीं मिला उनको पूरे शहर में। रात हो गई, ईशा के बाद मुलाकात हुई, बिलाल क्या हुआ? अल्लाह के नबी वो दो तो अभी भी बाकी हैं। फरमाया कि अच्छा मैं रात को मस्जिद में ही ठहरूंगा, जब तक ये तकसीम नहीं हो जाएंगे अपने घर नहीं जाऊंगा। अब सुबह हो गई, सुबह कहा अब इसको देखो। अब हजरत बिलाल फिर कोशिश में कि दो अशरफियां लेने वाला कोई मिल जाए, कोई नहीं मिला। फिर कहीं शाम के वक्त किसी वक्त जाके कुछ सिलसिला बना, कोई साहिल आया और आपने उसको वो दे दी। तो रात को ईशा के बाद नबी अलैहिस्सलाम से फिर मुलाकात हुई, बिलाल क्या हुआ? ये अगले दिन की बात हो रही है। अल्लाह के नबी अल्लाह ताला ने आपको खुश कर दिया, आपकी तकलीफ को दूर कर दिया और आपकी आपको राहत पहुंचा दी, यानी सब तकसीम हो गया, कुछ बाकी नहीं बचा। तो हदीस के अंदर आता है नबी अलैहिस्सलाम ने खुशी के साथ अल्लाहु अकबर कहा और अल्हम्दुलिल्लाह कहा और उसके बाद फिर अपने अज़वाज मुतहरात की तरफ चले गए, तमाम घरों में सबसे बारी बारी मुलाकात की और जिनके यहाँ रात गुजारनी थी उनके यहाँ फिर रात गुजारने के लिए फाइनली तशरीफ ले गए। तो ये तो आम हालात की बात थी, तो रमजान मुबारक के अंदर तो और भी ज्यादा बातें थी। तो हमें चाहिए कि हम भी रमजान में खूब अल्लाह के रास्ते में खर्च करें। किनको दें? रिश्तेदारों को भी दें, गरीबों को भी दें और दीन की मेहनत करने वाले लोगों को तलाश कर करके दें। दीन के किसी भी शोबे में लाइन में काम करने वाले हों, कोई दीन का शोबा हो, उनकी मदद करें। तो पहली क्या चीज थी जी? दुआ। और दूसरी सखावत, मैंने कहा सोना रहे हो ना। तीसरी चीज क्या थी? इबादात के अंदर इजाफा हो जाता था। और नबी अलैहिस्सलाम की आम हालात की इबादात क्या थी? हत्ता यतवर्रमत क़दमाहू, आपके पांव मुबारक मुतवर्रम हो जाते थे, इतना सारी सारी रात पढ़ा करते थे आप तहज्जुद। एक साहबी कहते हैं नबी अलैहिस्सलाम तहज्जुद पढ़ रहे थे तो मैं भी पीछे खड़ा हो गया, चलो पढ़ते हैं। सूरह बकरा की तिलावत शुरू हो गई, कहते हैं कि मेरे दिल में ख्याल आया कि जब 100 आयतें पूरी हो जाएंगी तो रुकू हो जाएगा। कहते हैं पढ़ते रहे, 100 पूरी हो गई, रुकू नहीं हुआ, फिर आगे चलते रहे। मैंने कहा जब 200 आयतें पूरी हो जाएंगी तब पहली रकात का रुकू कर देंगे। आज हमने सवा सिपारे में 200 आयतें नहीं पढ़ी, 20 तरावियों के अंदर सवा सिपारा पढ़ा है, 200 आयतें नहीं होती है। तो खैर 200 आयतें पूरी हो गई, रुकू ना हुआ, फिर आगे चलते रहे। कहते हैं कि मेरे दिल में ख्याल आया जब सूरह बकरा 250 सिपारे पूरे हो जाएंगे ना
तब रुकू हो जाएगा। जनाब सूरह बकरा भी पूरी हो गई, आगे शुरू कर दे। फिर आले इमरान पढ़नी शुरू करी, वो पूरी कर दी। फिर सूरह निसा पढ़नी शुरू करी, वो पूरी कर दी। 5.25 सिपारे जब हो गए, 3 सूरतें, सूरत बकरा, आले इमरान और निसा, ये 3 सूरतें पूरी करने के बाद पहली रकात का रुकू किया। ये तो आम हालात की इबादत थी, तो रमजान में क्या होता होगा। तो हम भी रमजान के अंदर को अच्छा प्लान करें। हम क्या करें, नंबर 1, 20 तरावी मुकम्मल एहतियात के साथ और गिन के पूरी पढ़ें। तमाम सहाबा 20 तरावियां पढ़ते थे, खुलफाए राशिदीन 20 तरावी पढ़ते थे, हमें भी 20 तरावी की कोशिश करनी है। एक बात। दूसरी बात, रोजा पाबंदी से रखें, पूरा रखें। तीसरी बात, तिलावत कुरान पाक ये खूब कसरत के साथ करें, और दुआ और सखावत तो फिर करनी ही करनी साथ है, तो इस चीजों में अपने आप को लगाएं। अब इबादत का सही मफहूम क्या है, इसको भी हम समझ लें। इबादत कहते किसको है, सही मफहूम क्या है। एक है कि नफिल रोजे की, और यानी कि नफलों की कसरत करना, ये भी इबादत है, लेकिन इबादत का सही मफहूम क्या है उसको समझ लें। एक सहाबी नबी अलैहिस्सलाम के पास हाजिर हुए, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे बड़ा इबादत गुजार बनना चाहता हूं। तो आपने क्या फरमाया, सारी रात तहज्जुद पढ़ो, सारा दिन रोजा रखो, नफले पढ़ते रहो दिन भर, क्या करो। आपने सिंपल सी बात बताई, मेरे सहाबी गुनाहों से अपने आप को बचा ले, गुनाहों से अपने आप को बचा लो, सबसे बड़े इबादत गुजार बन जाओगे। इबादत का सही मफहूम यही है कि हम गुनाहों से अपने आप को बचाएं। ताजर लोग क्या कहते हैं, कहते हैं भाई चीज सेल हो रही है ना, कोई बात नहीं, नफा चाहे थोड़ा हो, नुकसान ना हो। अगर नुकसान नहीं हो रहा तो कहते हैं ठीक है, ये गुनाह नुकसान की मानिंद है। आप सारा दिन जो है ना वो ताकत की चीजें खाते रहें, दवाइयां खाते रहें, कुश्ते खाते रहें, और वो खमीरे खाते रहें, और रात को थोड़ा सा जहर खा लें, तो सब बर्बाद। तो हम नफली इबादात की कसरत के जरिए रूहानी कुव्वत तो लेते हैं, लेकिन साथ ही गुनाह के जरिए उसको खत्म कर देते हैं। इसको फिक्र समझने की जरूरत है। अब एक क्या करें, आज से रमजान की रात शुरू हो गई, पहली रात शुरू हो गई, आज की रात से ईद की नमाज पढ़ने तक ये 1 महीना और 1 दिन या 1 महीना और 1 रात के तकाजा है, हम अल्लाह की नाफरमानी कोई ना करें, हम गुनाह कोई ना करें। अब चंद चीजों के बारे में आपसे पूछता हूं, वो गुनाह है ये क्या है इसके बारे में बताएं, ताकि पक्का हो जाए कि हमने ये नहीं करना। जी बताएं जी, नामहरम को देखना गुनाह है या सवाब है? गुनाह है, पक्की बात है। अगर वो सामने आ जाए तो गुनाह है, या क्या कहते हैं, किसी सामने आ जाए तो गुनाह है ना। अच्छा, स्क्रीन पर आ जाए तो गुनाह है सवाब है? जब स्क्रीन पर नामहरम आएगी तो नामहरम ही रहेगी या कोई स्टेटस बदल जाएगा उसका? जब सामने देखना गुनाह है तो स्क्रीन में देखना भी गुनाह होगा ना। देखें जी, हमने एक तो ये माना कि नामहरम को देखना गुनाह है, दूसरी बात म्यूजिक सुनना, गाने सुनना, ये गुनाह है या सवाब है? गुनाह है। अभी जो अफ्तारी और सहरी के वक्त प्रोग्राम लगते हैं जिसमें म्यूजिक होता है, तो उसको किस कैटेगरी में हम लेंगे? और उसके बाद जो वहां औरतें बैठ के दीन के मसाइल बताती हैं, ना मैंने तो नहीं देखा टीवी, मुझे आज भी किसी ने कहा जी इस बारे में बात करें कि ना दुपट्टा होता और पता नहीं क्या क्या तमाशबीनियां हो रही होती हैं, तो उन सब चीजों को देखना अच्छा जी। इसके अलावा झूठ बोलना, गिबत करना, नमाज को कजा करना, बस ये मोटी मोटी बातें हैं। तो जिन चीजों का हमें मालूम है ये गुनाह है, 1 महीने के लिए इसको छोड़ दें। 1 महीने के लिए आज से हम इरादा करें, अल्लाह इस महीने में अल्लाह तेरी नाफरमानी कोई नहीं करनी, ना म्यूजिक सुनना है, ना टीवी देखना है। जिस घर में टीवी है, शैतान को उस घर में आने की कोई जरूरत नहीं, पूरी फौज जो है ना उसकी पहले ही मौजूद है। अल्लाह ताला ने शैतान को तो कैद कर दिया, लेकिन वो आगे अपने ऐसे शैतान छोड़ गया जो कैद नहीं हो रहे, जो खुले हमारे घर में। तो जिस आदमी ने अपने ईमान को बचाना है और रमजान में कुछ कमाना है, उसको टीवी छोड़ना पड़ेगा, नहीं तो क़यामत के दिन रोना पड़ेगा। यहाँ शायद आप इख्तलाफ कर लें, कोई कहता है जी टीवी में क्या गुनाह है, जी नेक बातें भी तो होती हैं। हम बहस में नहीं जाते, इतनी बात करते हैं अगर टीवी 1 महीना बंद कर दें तो कौन सा गुनाह मिल जाएगा। तो भाई हम 3 कामों में हमने लगना है, दुआओं को इजाफा करना है, अल्लाह के रास्ते में माल खर्च करना है, दिल खोल के खर्च करना है, लोगों को पता लगे कि फर्क आया है। और तीसरी बात,
अल्लाह की नाफरमानी कोई नहीं करनी। इन तीन चीज़ों के अंदर अगर हमने इस महीने को गुजार लिया, अल्लाह ताला इसकी बरकतें हमें अता फरमाएंगे, हमारी मगफिरत भी हो जाएगी, अपनी मगफिरत के फैसले भी करवाएं और क़यामत तक आने वाली नस्लों के फैसले भी करवाएं मगफिरत के। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह, दुआ कर लीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु अलैहि नबी अमील करीम। अल्लाह हम आपके आजिज मिस्कीन बंदे हैं, अल्लाह ज़ाहिर में बंदे हैं, हकीकत में नहायत ही गंदे हैं। या अल्लाह हमारे दिलों की गंदगियों को दूर फरमा, हमारे सीनों को अपने नूर से मुनव्वर फरमा। अल्लाह हमारे दिलों को अपनी याद से आबाद फरमा, अल्लाह सीनों को अपनी मोहब्बत से लबरेज फरमा, ख़ताओं से दरगुजर फरमा, आयबों की पर्दा पोशी फरमा, अपनी रहमतों की पुष्पनाही नसीब फरमा। रब करीम हमारे छोटे बड़े सगीरा कबीरा गुनाहों को मुआफ़ फरमा। अल्लाह इस महीने की बरकतें अता फरमा, इसका अदब एहतराम करने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह इस महीने में भी अगर हम अपनी, या अल्लाह इस महीने में हमें नाफरमानी से महफूज फरमा, इस महीने की बरकतों को अता फरमा। या इलाहा आलमीन हम सब की मगफिरत के फैसले फरमा। या इलाहा आलमीन जो कुछ कुरान पढ़ा उसकी अपनी रहमत से उसको कबूल फरमा, जो गलतियाँ कमी कोताहियाँ रह गई अपनी रहमत से उसको मुआफ़ फरमा। या अल्लाह हमें ता हयात कुरान मजीद को पढ़ने की पाबंदी से तौफीक अता फरमा। या इलाहा आलमीन हम सब की परेशानियों को दूर फरमा। अल्लाह हमें दुआओं की तौफीक अता फरमा, अल्लाह हमें दुआएं मांगने वाला बना, अल्लाह हमें लंबी लंबी दुआएं करने वाला बना। अल्लाह अपनी रहमत का मामला फरमा दीजिए। या अल्लाह हमें जो साहिब औलाद हैं उनकी औलादों को नेकोकार फरमा, वालिदैन की आँखों की ठंडक बना, मुत्तकियों का इमाम बना। अल्लाह औलाद की खुशियाँ अता फरमा, औलाद के गमों से महफूज फरमा। या इलाहा आलमीन हमें और हमारे घरों में जो बीमार हैं शिफाए कामिला आजिला मुस्तमर अता फरमा। अल्लाह जो परेशान है परेशानियों को दूर फरमा। अल्लाह जो मकरूज हैं कर्जों की अदायगी के आसान असबाब पैदा फरमा। अल्लाह हमें दीन की मेहनत के लिए कबूल फरमा। अल्लाह हमारे इस मदरसे जामिया रुकैयतुल बनात को कबूल फरमा। या इलाहा आलमीन इब्राहिम अकेडमी के लिए जगह खरीदी है, अल्लाह अदायगी बहुत बाकी है। अल्लाह अपनी रहमत का मामला फरमा दीजिए और आसानी के साथ असबाब अता फरमा दीजिए। या इलाहा आलमीन हम सब को कबूल फरमा लीजिए। या इलाहा आलमीन बहुत सारे लोगों ने दुआओं के लिए कहा, अल्लाह जो कहना चाहते थे नहीं कह पाए हैं। अल्लाह जिनका हक बनता है उनके लिए दुआएँ करते रहा करें। और तमाम हाजरीन अल्लाह सबकी नेक जायज़ हाजात को पूरा फरमा, सबकी परेशानियों को दूर फरमा। या अल्लाह सबके लिए खैर के फैसले फरमा। रब करीम हमारे वो अजीज व करीब जो दुनिया से चले गए, अल्लाह अपनी रहमत के साथ उनकी मगफिरत फरमा। या इलाहा आलमीन कभी रमज़ान में वो भी आपसे दुआएं मांगते थे, अल्लाह आज दुनिया में नहीं, एक दिन आएगा हम भी दुनिया में नहीं होंगे। अल्लाह अपनी रहमत का मामला फरमा दीजिए। और इससे पहले कि मौत का वक्त आए, या अल्लाह हमें तौबतुन नसूह अता फरमा दीजिए, मौत की तैयारी की तौफीक अता फरमा दीजिए। या इलाहा आलमीन हमारी तन्हाइयों को पाकीदा फरमा, हमारी मजालिस को पाकीदा फरमा। या इलाहा आलमीन विफाकुल मदारिस के इम्तिहानात का रिजल्ट आने वाला है, अल्लाह तमाम तलबा और तालिबात को या अल्लाह नुमाया कामयाबी अता फरमा। बिलखसूस हमारे मदरसे की तमाम बच्चियों को या अल्लाह नुमाया कामयाबियाँ नसीब फरमा, हर तरह की इज्जत दुनिया और आखिरत की नसीब फरमा, हर तरह की परेशानी से हम सब की हिफाजत फरमा। रब करीम हमारी इन दुआओं को अपनी रहमत से कबूल फरमा, जो मांगा अता फरमा, जो मांगना चाहिए था नहीं मांग पाए वो भी अता फरमा। रब करीम अपनी शान के मुताबिक अता फरमा। وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وآل بيته أجمعين آمين يا رب العالمين।